सत श्री अकाल। दिखालस टीवी वेख रहे सारे दर्शकों का स्वागत है। मैं हाँ भवनीत कौर। इस वक्त की अहम खबर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वालों अज पहली बार ऑपरेशन सिंदूर तो बाद बीकानेर का दौरा किया गया। जिला हैडक्वार्टर तो 22 किलोमीटर दूर देशनोक दे पलाना विच होई सभा दे विच मोदी ने लगभग 40 मिनट तक भाषण दिता ते इत्थे उन्होंने पहलगाम घटना ते पाकिस्तान खिलाफ कार्रवाई के मुद्दे नूं मुख रखते हुए कहा कि पाकिस्तान की हर कार्रवाई का सख्ती नाल जवाब दिता जाएगा। भारतीयों की जान नाल खेडण वालियां नूं बिल्कुल भी बख्शिया नहीं जाएगा। भारत परमाणु बंबां दीयां धमकियां तो डरन वाला नहीं है। जिन्होंने पाकिस्तान का खून वहाया है उन्हां नूं इस दे हर बूंद का मुल चुकाना पवेगा। अगे पीएम मोदी ने कहा कि दुनिया ने देखा है कि जदों सिंदूर बारूद विच बदल जाता है तां की हुंदा है। देश ने 5 साल पहला बालाकोट विच हवाई हमला किया सी। उस तो बाद मेरी पहली जनतक मीटिंग राजस्थान विच हुई। ऑपरेशन सिंदूर दे विच दहशतगर्दां नाल मुकाबला करन लई 3 सिद्धांत निर्धारित किए गए हैं। सब तो पहला, जेकर भारत ते किसी भी तरीके का हमला हुंदा है तां उस दा सख्ती नाल जवाब दिता जाएगा अते समा साडियां फौजां तय करनगियां ते तरीका भी साडियां फौजां वल्लों ही तय किया जाएगा अते हालात भी साडे होणगे। दूजा, भारत परमाणु बंब दीयां धमकियां तो डरन वाला नहीं है। तीजा, असी अतवाद दे मालकां अते अतवाद नूं सरप्रस्ती देण वाली सरकार नूं वखरे तौर ते नहीं देखांगे, असी उन्हां नूं भी इसे तरह ही देखांगे। इस तो बाद पीएम मोदी ने दावा किया कि पाकिस्तान कदे भी भारत खिलाफ सीधी जंग नहीं जित सकदा। इसलिए अतवाद नूं भारत खिलाफ हथियार बनाया गया है। ऑपरेशन सिंदूर ने आतंकवाद से निपटने के 3 सूत्र तय कर दिए हैं। पहला, भारत पर आतंकी हमला हुआ तो करारा जवाब मिलेगा। समय हमारी सेनाएं तय करेगी, तरीका भी हमारी सेनाएं तय करेगी और शर्तें भी हमारी होगी। दूसरा, एटम बम की गीदड़ बप्तियों से भारत डरने वाला नहीं है। और तीसरा, हम आतंक के आकाओं और आतंकी सरपरस्त सरकार को अलग अलग नहीं देखेंगे। उन्हें अलग अलग नहीं देखेंगे, उन्हें एक ही मानेंगे। पाकिस्तान का ये स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर वाला खेल अब नहीं चलेगा। पीएम मोदी ने 59 संसद मैंबरां दे वफद का भी जिक्र किया। इस तो बाद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सच्चाई हुण सब दे सामने आवेगी। भारत ने स्पष्ट कर दिता है कि पाकिस्तान नूं हर हमले की भारी कीमत चुकानी पवेगी। यह कीमत पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की आर्थिकता अदा करेगी। जेकर पाकिस्तान नाल गलबात होवेगी तां ओह सिर्फ पीओके अते अतवाद ते होवेगी। भारतीयों के खून नाल खेडना पाकिस्तान नूं महंगा पवेगा। यह भारत का इरादा है। दुनिया की कोई भी ताकत सानू इस इरादे तो नहीं रोक सकती। पूरी दुनिया में पाकिस्तान की पोल खोलने के लिए हमारे देश के 7 अलग अलग प्रतिनिधिमंडल पूरे विश्व भर में पहुंच रहे हैं और इसमें देश के सभी राजनीतिक दलों के लोग हैं, विदेश नीति के जानकार हैं, गणमान्य नागरिक हैं। अब पाकिस्तान का असली चेहरा पूरी दुनिया को दिखाया जाएगा। साथियों, पाकिस्तान भारत से कभी सीधी लड़ाई जीत ही नहीं सकता। जब भी सीधी लड़ाई होती है तो बार बार पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ती है। इसलिए पाकिस्तान ने आतंकवाद को भारत के खिलाफ लड़ाई का हथियार बनाया है। अगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अज मैं बीकानेर दे नल एयरबेस ते उतरिया। पाकिस्तान ने इसनूं भी निशाना बनाउण दी कोशिश कीती सी। ओह इस एयरबेस नूं थोड़ा जिहा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकिया।
ਅੱਗੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪੀਐਮ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਿਕਸਿਤ ਭਾਰਤ ਲਈ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦੋਵੇਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਸੰਭਵ ਹੈ ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਦਾ ਹਰ ਕੋਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਵੇਗਾ। ਤਾਂ ਬੀਕਾਨੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੀਐਮ ਮੋਦੀ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਗਤੀਵਿਧੀ ਜੋ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਵੇਗੀ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਪੱਕੇ ਤੌਰ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਚੁਕਾਣੀ ਪਵੇਗੀ।